देखो गाइस, ऐसे डोर स्विच का स्प्रिंग लगता है। देखो वहाँ पर लगता है, एक यहाँ पर। आराम से, हमें कुछ नहीं, सिंपल ही लगाना पड़ता है। गया। हाँ हाँ, बस ऐसी प्यार से, बस इसको जाने दे, नीचे नीचे लेना, प्यार से बस नीचे करना है। देखो स्प्रिंग लग गया अपना, पूरा काम कर रहा। लग गया। देखो गाइस, कुछ नहीं, उसे सिंपल ही करना पड़ता है। पेच कसना पड़ेगा। बस इसे आराम से पेचकस, इसके इसके सारे पेच का कसे जाएंगे आराम से आराम से। कर पढ़ के कैसे ठीक करते हैं? ऐसा कुछ नहीं है। इसका इस मॉडल का वो डेढ़ फीट से ना हट रखा है। अच्छा, वो सट नहीं रहा उसमें, जैसे जैसे हम ढक्कन जैसे। हाँ वो खुल रहा है ना, तब वहाँ से या तो उन्होंने एक बार पूछ लीजिएगा तो कोई होगा ना इसका मैकेनिक, तो उससे पूछ लीजिए कि उन्होंने ये जो डोर स्विच लगता है उसके साथ कुछ होता है क्या साथ में, उसके अंदर में वो उसके थ्रू घुसता है क्या वो।